बारिश मछलियों की हिंदी कहानी पार्ट 2। गोपाल। अरे बाप रे, नहीं नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन मैं कमला से इस बात को छुपाऊंगा कैसे? इतने बड़े घड़े को तो मैं अकेले उठा के नहीं ले जा सकता। कुछ तो उपाय सोचना पड़ेगा। गोपाल ने उस घड़े को फिर से मिट्टी से ढक दिया और उसी बात पर सोचते हुए वो घर पहुंचा। कमला, आज बड़े जल्दी घर लौट आए। गोपाल, मुझे जोरों की भूख लगी है, जल्दी से खाना परसो। कमला ने खाना परोसा, लेकिन गोपाल का ध्यान खाने में नहीं था। गोपाल, कमला मुझे भूख नहीं है, मैं जरा बाजार होके आता हूँ। कमला, बड़ी अजीब बात है, अभी तो कह रहे थे कि बड़ी भूख लगी है। तबीयत तो ठीक है ना आपकी?